नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विक्की और आप देख रहे हैं टेक्निकल विक्की जोन यूट्यूब चैनल। और दोस्तों, आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है एक और नई वीडियो में। और दोस्तों, आज के इस नई वीडियो में मैं बात करने वाला हूं साउंड एनहेंसर की। तो दोस्तों, ये साउंड एनहेंसर होता क्या है और इसे किस प्रकार शाओमी के फ़ोन में यूज़ लिया जा सकता है। तो दोस्तों, इन आप में से काफ़ी लोग ऐसे होंगे जो इसके बारे में जानकारी रखते हैं, लेकिन दोस्तों कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनको अभी तक इस चीज़ की जानकारी नहीं है। तो दोस्तों, चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में जो हेडफोन है वो लगा लेना होगा। आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर ऑलरेडी हेडफोन लगा चुका हूँ। तो हेडफोन का जो साइन है वो ऊपर आपको स्टेटस बार में देखने को मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों, आपको क्या करना है, आपको ओपन करना है एम आई म्यूजिक ऐप। और एम आई म्यूजिक ऐप को ओपन करने के बाद आपको कोई भी सॉन्ग यहाँ पर प्ले कर लेना है। और दोस्तों, सॉन्ग प्ले करने के बाद आपको उस सॉन्ग को ओपन यहाँ पे कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों, आपको यहाँ पे 3 डॉट दिखाई देंगे, उस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों, आपको यहाँ पे हेडफोन्स एंड ऑडियो इफेक्ट्स का ऑप्शन मिल जाएगा, जिस पे आपको टैप कर देना है। टैप करने के बाद दोस्तों, आपके पास यहाँ पर जो एम आई साउंड एनहेंसर जो ऑप्शन है वो आपको यहाँ पे मिल जाता है। इसे आपको अनेबल यहाँ से कर देना है। अनेबल करने के बाद दोस्तों, आपको नीचे काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। तो काफ़ी प्रकार के साउंड यहाँ से एक्टिवेट आप कर सकते हैं। तो दोस्तों, एक ऑप्शन यहाँ पर आपको इक्वलाइजर का मिल जाएगा, जिसे आप ओपन करके अपने अनुसार इसे सेट कर सकते हैं। तो फिलहाल ये डिफ़ॉल्ट आती है, तो डिफ़ॉल्ट से आप जाकर रॉक या जज जो भी आपको पसंद है, पॉप, क्लासिक, हिप हॉप, यहाँ से आप इसे चेंज कर सकते हैं। और इक्वलाइज़र यहाँ से आप आसानी से चेंज कर सकते हैं। यदि आप डिफ़ॉल्ट रखना चाहते हैं तो इसे फिर से डिफ़ॉल्ट कर दीजिए और दोस्तों पीछे आ जाइए। इसके बाद दोस्तों, नीचे बात करें तो आपका जो हेडफोन टाइप है वो किस प्रकार है, उसे भी आप यहाँ से देख सकते हैं। जैसे सैमसंग के हेडफोन आते हैं जनरल वाले, तो वो जनरल वाले होते हैं। और एम आई के काफ़ी सारे हेडफोन्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। यदि आप एम आई का हेडफोन यूज़ करते हैं तो आप उसके अनुसार यहाँ से आप इसे सेट कर सकते हैं। तो काफ़ी सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे एम आई हेडफोन्स के। तो दोस्तों, ये था साउंड एनहेंसर, जिसे आप यहाँ से यूज़ ले सकते हैं। काफ़ी लोगों को इसकी जानकारी होगी और काफ़ी लोगों को नहीं भी होगी, तो इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाया है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो थैंक यू दोस्तों, आज का ये वीडियो देखने के लिए।